हेलो स्टूडेंट्स, आज ये वीडियो मैंने टेक्सचर के ऊपर बनाया है। हमारे फंडामेंटल डिज़ाइन के अंदर एक वर्ड आपने बार बार सुना है, टेक्सचर। टेक्सचर क्या होता है, टेक्सचर कैसे काम में लिया जाता है, इसका हमारे डिज़ाइनिंग में क्या महत्व है, हम टेक्सचर क्यों पढ़ते हैं। तो पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि टेक्सचर क्या है और प्रकृति की किन किन चीज़ों में ये टेक्सचर है। टेक्सचर के बारे में अधिकतर आपने थ्योरी की बुक्स में पढ़ा होगा कि किसी भी सतह की बुनावट को टेक्सचर कहा जाता है। हम किसी वस्तु को उसके रंग, रूप, आकार और टेक्सचर के द्वारा पहचानते हैं। हर वस्तु का अपना एक रंग होता है, अपना एक आकार होता है, एक नाम होता है और एक टेक्सचर होता है। जैसे ही मैं आपको किसी भी चीज़ का नाम देती हूँ, आपके दिमाग में उसका रंग, रूप, आकार और उसका टेक्सचर उभर आता है। सपोज़ मैंने आपके सामने नाम लिया मिट्टी। मिट्टी का नाम लेते ही आपको भूरी मिट्टी, दानेदार मिट्टी, काली मिट्टी, भुरभुरी मिट्टी, जो भी आपने देखी है, आपके दिमाग में उसकी इमेज उभर आती है। तो मैं आज आपको बताती हूँ कि प्रकृति में कितने तरह का टेक्सचर है और वो किस तरह से हम उसको पहचानते हैं और जानते हैं और समझते हैं हम टेक्सचर को जो प्रकृति में मौजूद है। तो आइए हम देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ एक लोहे में मौजूद उस टेक्सचर को। ये देखो, लोहे की रेलिंग है जिस पर हम देख सकते हैं कि इस पर जंग लगा है। हम इसको देखते ही पहचान लेते हैं कि ये लोहे की रेलिंग है। इसका जो कलर है, इस पर जो लगा हुआ रंग है, वो हमें बताता है कि ये लोहे का है। धीरे धीरे मैं आपको लेके चलती हूँ एक मिट्टी के टेक्सचर के ऊपर। ये देखिए, आप देख रहे हैं कि ये मिट्टी है जो भुरभुरी है और दानेदार है। मिट्टी का अपना एक अलग रंग है, रूप है और टेक्सचर है। मिट्टी से ही बना हुआ मैं आपको दिखाती हूँ अब एक छोटा सा मटका। देखिए आप, इस मटके का जो कलर है, रूप है, इसमें बनी हुई लाइंस हैं, बना हुआ गमला है, ये हम देखते ही पहचान लेते हैं कि मिट्टी का है, क्योंकि ये इसका टेक्सचर है। कुछ टेक्सचर हमें छूने से पता चलते हैं और कुछ टेक्सचर्स हमें देखने से पता चलते हैं। किसी वस्तु को देख के पता चलता है ये कितनी पुरानी है या ये कितनी नई है। नई वस्तु के अंदर जो बनी हुई लाइंस हैं वो बता रही हैं कि ये नई है और ये पुरानी है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे सामने रखा हुआ एक स्टील का बर्तन है। स्टील का बर्तन अपने आप में लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है, जिससे ये पता चल रहा है कि ये स्टील है और ये एल्यूमिनियम है। एल्यूमिनियम का अपना एक कलर है और इसकी शाइनिंग और इसकी शेडोज़ अपनी अलग है। और पास से दिखाती हूँ कि हर वस्तु में एक लाइंस होती है। ये देखिए, इस डब्बे में, इस एल्यूमिनियम के बर्तन में कुछ आपको लाइंस नज़र आ रही हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ हमारी नेचर में कैसे मौजूद है टेक्सचर। ये एक शीशम का पेड़ है। आप देख रहे हैं कि इसकी जो छाल है वो अलग अलग जगह से ब्रेक है और इसका अपना एक अलग टेक्सचर है, जिसको हम कहते हैं ये इस पेड़ की छाल है। हर पेड़ का अपना अलग टेक्सचर होता है, जिससे पहचाना जाता है कि ये नीम का है या शीशम का है। मैं आज आपको नेचर में मौजूद बहुत सारे टेक्सचर्स से मिलवाना चाहती हूँ और बताना चाहती हूँ कि कैसे हम टेक्सचर्स को पहचानते हैं। अब देखिए, ये एक शीट है जिस पर मैंने अपना कैमरा फोकस किया है। ये एक हैंडमेड शीट है और इसके अंदर कुछ रैशेस हैं, जिससे हम पहचानते हैं कि ये शीट हैंडमेड की है। इसी तरह से एक ये शीट है जो वाइट है और इसमें आप चेक्स देख रहे हैं, वाइट कलर के चेक्स हैं, जिसको हम छूने से पहचानते हैं कि इस पे चेक्स हैं और ये हैंडमेड शीट है। ये एक प्लाई का टुकड़ा है जिसमें कुछ दानेदार स्क्वायर बने हुए हैं। आपको लाइंस दिखाई दे रही हैं, आपको चेक्स दिखाई दे रहे हैं। ब्राउन इसका कलर है और ये इसका टेक्सचर इसको बता रहा है कि ये एक बोर्ड का टुकड़ा है। अब देखिए, मैं अपने कैमरे को मूव करती हूँ। एक छोटी सी ये टोकरी है जो जूट की बनी है। इसको देखते ही पता चलता है कि ये जूट की बनी है। इसका जो कलर्स है, इसकी जो बनावट है, वो बताती है कि ये जूट की है। यहाँ कुछ लकड़ी के टुकड़े रखे हैं जिसे हम कहते हैं कि ये हल्दी है, जो पीले कलर की है और इसकी बनावट अलग तरह की है। ये भी एक लकड़ी है, जूट भी एक लकड़ी है। अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये एक ग्लास की बोतल है।
ग्लास की बोतल चूँकि ट्रांसपेरेंट होती है, ग्लास में ये है कि वो ट्रांसपेरेंट होता है, उसकी शाइनिंग अलग होती है। ये अपने पीछे से आती हुई दीवार को बता रहा है, इसकी कलर्स, इसका रिफ्लेक्शन इसलिए शो कर रहा है कि ये एक ग्लास या कांच है। अब मैं आपको बता रही हूँ, ये एक प्लास्टिक का टुकड़ा है, एक बाउल है। प्लास्टिक का अपना एक अलग टेक्सचर है और वुड का अपना एक अलग टेक्सचर है। वुड के अंदर अपनी अलग अलग तरह की लाइंस होती हैं। ये एक मार्बल का टुकड़ा है जिसके ऊपर छोटे छोटे से मार्बल के पीस लगे हुए हैं। तो मार्बल का अपना अलग टेक्सचर होता है और पत्तियों का अपना अलग टेक्सचर होता है। ये एक दीवार है जो ये बता रही है कि ये एक सीमेंट की दीवार है और इसके ऊपर काई आई हुई है। इसका अपना एक अलग टेक्सचर है। ये एक फर्श है जो कि सीमेंट का बना हुआ है। क्योंकि सीमेंट के कलर का है इसलिए हम देखते ही ये कह सकते हैं कि ये सीमेंट का बना हुआ है। इसमें कुछ लाइंस हैं। ये टाइल्स की ईंटों को जोड़कर बनाया हुआ है। इसको देखते ही हमें पता चलता है कि ये ईंटों को जोड़कर बनाया हुआ है। सड़क चूँकि डाबर की बनी है, सड़क का आपको एक अलग टेक्सचर नज़र आएगा और सड़क का अपना एक टेक्सचर होता है जो कि ब्लैक कलर का होता है, दानेदार है। यहाँ मैं आपके अपने कैमरे को प्रकृति के बीच लेकर आई हूँ। ये पेड़ है, इसे स्नेक ट्री भी बोलते हैं। इसमें कुछ लाइंस होती हैं जिन्हें आप देख रहे हैं। ये लाइंस शो कर रही हैं कि ये स्नेक ट्री है और हर पत्ती का अपना एक पत्ती में अपना एक अलग टेक्सचर है। ये एक कैक्टस टाइप का प्लांट है जिसमें बहुत सारे आपको छोटे छोटे ऊपर की तरफ कांटे नज़र आ रहे हैं और इस पेड़ का अपना एक अलग टेक्सचर है। मैं फिर आपको लेके चलती हूँ एक उस पेड़ के पास। आप देख रहे हैं इस पेड़ का अपना अलग टेक्सचर है। मैं फिर आपको एक और दूसरे पेड़ के पास लेके चलती हूँ जिसकी लीव्स में कुछ लाइंस हैं। ये एक लिली की तरह का पौधा है। इसका कलर देखिए, इसकी लाइंस देखिए। यहाँ मैं एक पत्थर पे आपके अपने कैमरे को फोकस करती हूँ और ये समझाने की कोशिश करती हूँ कि हर पत्थर का, मिट्टी का, ईंट का, पेड़ का, सबका अपना अलग टेक्सचर होता है। ये देखिए सूखी हुई लीव्स है, इसका अपना एक अलग टेक्सचर है। ड्राई है तो ये येलो हो चुकी है, मुड़ी तुड़ी है, आपस में ऊपर नीचे गिरी हुई हैं, तो इनका अपना एक अलग टेक्सचर है। तो आप समझ गए होंगे कि नेचर में कितने तरह के टेक्सचर्स होते हैं। हर पत्ती का अपना एक कलर होता है, अपनी एक बनावट होती है, अपना एक शेप होता है। यहाँ मैं आपको एक मनी प्लांट के पौधे के पास लेकर आ रही हूँ और ये दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि मनी प्लांट की पत्ती में जो कलर है, जो वाइट और येलो पैचेस हैं, इसका अपना एक अलग टेक्सचर होता है जिसे हम छूकर, देखकर महसूस कर सकते हैं। ये एक पपीते का पेड़ है, ये इसका तना है और ये इसकी लीव्स हैं। इसकी लीव्स पे देखिए आप, अलग तरह की लाइंस होती हैं। ये एक अनार का पौधा है, इसकी पत्तियां छोटी होती हैं। ये एक दूसरे तरह का मनी प्लांट है जिसमें आप देखेंगे कि लाइंस का निकलने का जो तरीका है सेंटर से है और जो लाइंस हैं वो आपस में पत्ती में किस तरह से फैल रही हैं। ये एक और दूसरी तरह का मनी प्लांट है। हमने मनी प्लांट तो बहुत सारे देखे और हर पौधा मनी प्लांट नहीं है, हर पौधे की अपनी एक विशेषता है। ये एक बड़ी पत्ती का मनी प्लांट है जिसमें छोटी छोटी सी लीव्स कट गई हैं, क्योंकि जब ये बड़ा हो जाता है तो पत्तियां इसकी कट जाती हैं। इसकी शेप्स देख सकते हो, इसमें बीच में छोटे छोटे होल्स हैं। ये भी एक मनी प्लांट है। इस तरह से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि हमारी नेचर में हर पत्ती में, हर वस्तु में अपना एक टेक्सचर होता है और इस टेक्सचर्स को हम आगे डिज़ाइनिंग में यूज़ करते हैं, अपनी क्रिएटिविटी में यूज़ करते हैं।
तो आज आपने जाना कि नेचर में किस तरह से टेक्सचर होता है। ये एक बरगद का पेड़ है और ये उसकी एक लीव्स है। आप देखेंगे कि इस लीव्स के अंदर जो पत्तियां निकल रही हैं, जो पत्तियों में लाइंस है, इसका अपना एक अलग टेक्सचर है। ये एक तरह का क्रोटोन्स है। इसमें लाइंस जो हैं वो स्ट्रेट हैं, आपस में कटी हुई नहीं हैं। पत्ती में स्ट्रेट लाइंस जा रही हैं। ये भी एक तरह का क्रोटोन्स है। इसका टेक्सचर भी आप देख रहे हैं। इसमें कलर्स हैं, लाइंस हैं, पैचेस हैं। ये बताते हैं किससे इस पौधे की पहचान होती है। तो दोस्तों, हमने देखा कि हमारे नेचर में कैसे अलग अलग जो टेक्सचर्स है वो हमारे यहाँ के पेड़, पौधे, पत्ती, लीव्स सब के अंदर मौजूद है, पाया जाता है। और हर वस्तु का अपना एक टेक्सचर होता है, एक रंग है, एक रूप है। तो जो वस्तु की ओरिजिनल बनावट है या उसके सतह का गुण है, इसी को हम टेक्सचर्स कहते हैं। तो आज हमने जाना कि नेचर में जो टेक्सचर है वो किस किस रूप में मौजूद होता है, जिसको देखते ही हम ये पहचानते हैं कि ये टेक्सचर है। अब मैं आपको बताती हूँ कि जैसे एक रबड़ की वस्तु है टायर, हमने पत्थर जाना, तो ये देखिए आप टायर को देख रहे हैं। टायर को देखते ही हमें पता चलता है कि ये रबड़ का टायर है और इसके अंदर कुछ लाइनें होती हैं। इसका अपना एक अलग कलर होता है, अधिकतर ब्लैक कलर में होता है, ब्राउन कलर में होता है। जो भी शेप उसको इंसान देता है उस तरह से उस वस्तु का टेक्सचर बन जाता है। ये हमने आपको बताया जो नेचर में मौजूद टेक्सचर्स हैं उनके बारे में। ओके, थैंक यू।